अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। Big breaking, Hyderabad's MS Junior College for Girls now launching at Mahbubnagar. Limited seats available, first come first serve, hurry up. MK Constructions, Engineering Consultants and Civil Contractors, first floor near कृष्णवनी स्कूल शाहजहां गुट्टा महबूबनगर। नए मकानात तामीर करने वाले हाउस नंबर के लिए म्यूनसिपालिटी रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवा लें। कमिश्नर बल्दिया। तफसीलात के मुताबिक कमिश्नर बल्दिया महबूबनगर की जानिब से महबूबनगर बल्दिया हदूद के अवाम के लिए ये इत्तला दी जा रही है कि जो नए मकानात तामीर कर रहे हैं, ऐसे घर के मालिकीन घर के नंबर के लिए घर के परमिशन व रजिस्ट्रेशन के कागजात लेकर सेल्फ असिस्मेंट यानी घर के नंबर के लिए जो ऑनलाइन में दरख्वास्त दी हैं, ऐसे अफराद म्यूनसिपल अहदेदारों को इसकी इत्तला दें और म्यूनसिपल रिकॉर्ड में अपना नाम दर्ज करवा लें। और कोई भी घर के तामीर के लिए ऑनलाइन दरख्वास्त देकर जो तामीर किए हैं, जिसमें ज़्यादा ज़मीन को कम ज़मीन दिखाकर अप्लाई करे हैं, ऐसे घर के मालिकीन पर म्यूनसिपल एक्ट के तहत 25 गुना जुर्माने के साथ मौजूद ज़मीन के हिसाब से टैक्स वसूल किया जाएगा और उनके घर के नंबर को भी खारिज किया जाएगा। MA बासित ज्वेलर्स एंड वेडिंग कलेक्शन, अपोजिट सिंडिकेट बैंक, गवर्नमेंट हॉस्पिटल रोड, महबूबनगर। SG Traders, all type of sanitary and paint materials available. Dealers in Astral Pipes and Nippon Paints, इब्राहिम मस्जिद X Road, महबूबनगर। अगर आप हमारा ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन दबाएं। और अगर आप हमारा ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें और फॉलो करें।